एक ये एक और छोटा है। लाडली देना हो आप? हाँ लाडली देना है हम। वाह, पैसा मिलता है। हाँ विदाई ना और बेटा तो स्कूल जाएगा ना? जी सर जाते हैं। कौन सी क्लास पढ़ रहा है? 10th क्लास। 10th क्लास। क्या सब्जेक्ट लेगा आगे? आगे कोई केमिस्ट्री कॉमर्स। वाह, देख लो अपनी सर जी। बेटी बेटा बेटी बेटी वाह, बेटी कैसे लग रही है? मजा आ गया। दीदी